साले को मैं ना फोड़ दूंगा। साला कौन फिर के लिए रहा मेरी, साला कौन टाट फोड़ देगा मेरी, है किसी में इतनी हिम्मत, सर ना फोड़ दूंगा साले का। अबे क्या बड़बड़ा तारा, क्या हो गया? अरे यार जब मैं भरे पे पानी पी रहा था ना, तो फिर एकदम से पानी पीते पीते हत्थों में चप्पल आ गई, और फिर उस चप्पल में से आवाज आने लगी कि आज तेरी टाट फूटने वाली। पता नहीं साली कौन टाट फोड़ेगा मेरी। अरे ऐसा कौन है पूरे गांव में जो तेरे हाथ लगा देगा? वह पता नहीं यार, काम कर तू। अरे टाट फोड़ दी रे, किसने मार दिया? क्या हो गया? किसने मार दिया? अरे मेरी टाट फूट गई रे। अरे मुझे लग गया जो चप्पल में से आवाज आई थी सही आई थी। हाँ यार सही कह रहा, दिखा तू? चल के देखे कहाँ फेंकी तूने वो चप्पल। चल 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 के देख के।